रुक जा मेरे पगला बेटा। आखिर छींकते वक्त तुम्हारी आंखें ऑटोमेटिक शटर की तरह बंद क्यों हो जाती हैं? देखो, छींक कोई मजाक नहीं, ये तुम्हारे नाक का रॉकेट लॉन्च है। हवा 160 किलोमीटर आवर की स्पीड से बाहर निकलती है। अब तुम्हारे दिमाग में एक मास्टर केबल होती है जो नाक और आंखों दोनों को कंट्रोल करती है। जब नाक में खुजली होती है तो दिमाग सिग्नल भेजता है कि भाई जोर से फूंक मार, लेकिन गलती से ये करंट आंखों वाले स्विच में भी लीक हो जाता है। दिमाग सोचता है एक तीर से दो निशाने, नाक साफ और आंखें बंद, ताकि जो जर्म्स रॉकेट की तरह निकले हैं वो घूमकर वापस तुम्हारी आंखों में ना घुस जाए। असल में इस सेफ्टी लॉक को साइंस में ऑटोनॉमिक रिफ्लेक्स कहती है।